आज मैं बताने जा रहा हूँ अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। ठीक है ना, अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। तो इसमें पहले तो मैं बता दे रहा हूँ, मैं शुरू से बता रहा हूँ। एप्लीकेशन प्ले स्टोर से, प्ले स्टोर अपना ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन कर लिया। करने के बाद इसमें लिख देना है, ये देख लो एप्लीकेशन, ये डाउनलोड करना है। ठीक है ना, ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, ये वाला। मेरे में तो अभी डाउनलोड है, मैं आपको खोल के दिखाऊंगा, सीधा ओपन करके दिखाऊंगा। ये वाला डाउनलोड करने के बाद बैक आ जाना है, फिर अपना ये एप्लीकेशन ढूंढ लेना है। ये रहा, ये जो है ना नेट से चलता है, ऐड भी है। अब इसमें जो है ना जितना बढ़िया हिंदी में लिखना, जहाँ तक कोशिश करना हिंदी में ही सही बोलता है ये। ठीक है ना, हिंदी में जैसे मैं लिख रहा हूँ, मान लो हिंदी में कर लिया मैंने, सॉरी हिंदी में कर लिया। मैं अपने चैनल का ही नाम लिख रहा हूँ, टेक्निकल नन्हे गौतम है। ये देख लो लिख गया टेक्निकल नन्हे गौतम। अब आपको जो है ना ये लाइन है ना, लाइन के नीचे हाथ मारना है, ये आ गया। अब ये जो प्ले करके देख लेना, एक बार प्ले करके देख लेना है, इसे चेक करके देख लेना एक बार। आवाज़ ठीक नहीं है ना, लड़की की आवाज़ करनी है इस पर। ये यहाँ से कर ली, ये लड़की, आवाज़ चेंज कर ली, बैक आना है। बैक आने के बाद दोबारा एक बार देते हैं। अभी भी आवाज़ ठीक नहीं है ना, मैं सब बता दे रहा हूँ, टेंशन मत लेना। ये रिवर्स पे आना है, थोड़ी ये जो है ना ये कम कर देनी है। टेक्निकल नन्हे गौतम, अब जैसी भी करनी हो तैसी कर सकते हो उस पर। टेक्निकल नन्हे गौतम, जैसे भी करनी हो तैसी कर सकते हो। प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना। वो कमेंट में अगर समझ में नहीं आया हो तो मैं बता दूंगा, दोबारा बता देना, जो कुछ भी लिखना हो लिख देना। ठीक है ना, और मैं यही नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ रिंगटोन बना सकते हो। रिंगटोन के अलावा जैसे सब्जी वाली जो गाड़ी पे भी आते हैं वो भी बना सकते हो, कुछ भी बना सकते हो उसमें तुम, कुछ भी किसी भी तरीके की रिंगटोन कुछ भी चीज़ बना सकते हो। ठीक है ना।